दोस्तों आज अपन बात करेंगे सिनारेस्ट टैबलेट के बारे में, जिसके अंदर पैरासीटामोल 500 mg, फिनाइलफेरिन 10 mg और क्लोराफेनेमिन 2 mg आता है। इसकी पैकिंग की बात करें तो ये ब्लैक कलर की टैबलेट होती है और 15 गोली की इसकी पैकिंग आती है। मार्केट प्राइस की बात करें तो 120 रुपीज़ इसका प्राइस होता है। ये आमतौर पर खांसी, गले में जलन, छींक, आंखों से पानी आना, नाक का बहना, बुखार, सर्दी या एलर्जी के कारण नाक बंद होना, उसके लिए इसका बेहतर काम है। ये दिन में 2 बार खाने के बाद ली जाती है। इसका बहुत ही बड़ा यूज होता है। ये बहुत ही शानदार रिजल्ट है इसका और मार्केट में आपको हर मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगी।